Hello students, let me introduce myself first. My name is Vinod Sharma and I am a physics teacher. I am in this profession from last 10 years and I have always ended up finding students in dealing stress, especially during exams. And nowadays it has become a major problem, especially for the students along with the kids, their parents, because this is 2019. And this 2019 is the gaming era. In this gaming era, students and the kids are totally indulged in playing games like PUBG, COD, kuch ka games to mujhe name bhi maloom nahi hai. Even not only that, kuch students to they are busy scrolling news feeds in Facebook, Insta, chatting with their friends. Actually, they have built a virtual world around them. वो अपने around एक virtual world बना चुके हैं और उस world में they are very comfortable. They live there. वो वहाँ पे रहते हैं. They never wants to come out of that world even when they are in the class. Is it their fault? क्या ये उन्हीं की गलती है? According to me, no. The students are not supposed to be blamed for that. We the teachers are need to be blamed for that, because we are supposed to create an environment where the students find easy as well as attractive for studies. All the subjects are having their different abilities to attract the students. Har ek subject ka apna ek ability hota hai ki wo kisi bhi students ko, actually sare students ko attract kar sake. So that's our moral duty along with our parents. Parents को भी concentrate करना है कि students को किसी भी चीज़ में bind करके नहीं रखना है, बंद उनको बांधना नहीं है. That you're not supposed to do that, you're not supposed to do that. No, no, it's not like that. Okay. They will realize the reality. They will realize the reality of this competitive era, but very late. Then what we are supposed to do? We are not supposed to blame the students कि हाँ आपकी गलत क्या है, आपको पढ़ना चाहिए, आपको ये करना चाहिए. No, you are not supposed to do that. उनको encourage करना है, specially board students को. Board students को वो चीजें बतानी पड़ेंगी हमें, that what they are supposed to do during the December, Jan, Feb and March. How to tackle the board exam fears. That is the most important thing. And today मैं आज वीडियो बनाने वाला हूँ सिर्फ हाउ टू टैकल द प्रॉब्लम्स दैट दे आर फेसिंग नाउअडेज और दे विल फेस लेटर ऑन द एंड ऑफ दिस दिसंबर टिल द मार्च एंड्स. बोर्ड एग्जाम्स प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द लाइफ ऑफ स्टूडेंट्स एंड पेरेंट एज वेल. बोर्ड एग्जाम्स आर वेरी एसेंशियल बिकॉज द ग्रेड्स ओनली डिसाइड्स द फॉर्च्यून ऑफ द स्टूडेंट्स. ओके, so here the students have to face a lot of pressure regarding their board exam. They go through a lot of mental pressure and anxiety hota hai unko, which ultimately results in what? Restlessness, depressions in various students. So here I am sharing some tips that will help you all to remain stress free during exams and effectively perform better. तो सबसे पहला द फर्स्ट थिंग दैट यू हैव टू कीप इन माइंड इज दैट पॉजिटिव थिंकिंग. अगर आपका थिंकिंग पूरा पॉजिटिव रहेगा देन यू आर गोइंग टू डील विद एनी सिचुएशन. एग्जाम स्ट्रेस से आप अच्छी तरीके से डील कर सकते हैं, इवन यू कैन परफॉर्म बेटर. स्टूडेंट्स हैव टू डेवलप अ थिंकिंग एबिलिटी दैट ही और सी कैन डू इट एंड द नो वर्ड इन द वर्ल्ड कैन स्टॉप him or her from achieving anything in this world. Pehla. And for being positive, you have to be determined. Aapko bahut zyada determined banna hoga. You have to surround yourself with such people which will inspire you to study. I would like to give an example. Suppose this is a rock. Mante ki ye ek rock hai. और इस रॉक के ऊपर अगर आप ग्लास से पानी डालेंगे तो कुछ इफेक्ट होगा क्या? आई गेस नो.
नहीं होगा। कंटिन्यूसली आप उसे पानी डालते रहेंगे, कंटिन्यूसली आज कल हमेशा 24 आवर्स, वॉट विल हैपन, इट विल शेप इट। येस, वॉटर कैन शेप अ रॉक। सेकेंड एग्जाम्पल आई वुड लाइक टू गिव यू, दैट सपोज देर आर टू टाइप्स ऑफ पर्सन, टू फ्रेंड्स आर देयर, उनमें से एक वेजिटेरियन है, एक नॉन वेजिटेरियन है, और जो नॉन वेजिटेरियन जो पर्सन है वो वेजिटेरियन पर्सन के तरफ अट्रैक्टेड है बहुत ज़्यादा, वो उसको देख कर चलने की कोशिश करता है, लेकिन वो उससे एक चीज़ से नापसंद करता है, दैट ही इज़ नॉट नॉन वेज। तो वो पहले नापसंद करेगा, वो वेज खाएगा, वो नॉन वेज खाएगा, हमेशा यही चलेगा कुछ दिनों तक, फिर चीज़ें बदलेंगी। वो जो नॉन वेजिटेरियन है वो उसके प्लेट पे इंटरेस्ट डालना शुरू करेगा, एंड फाइनली ही विल और शी विल एंड इन ईटिंग दैट वेजिटेरियन फूड। इट मीन्स आई मीन टू से दैट कि हम जिस सराउंडिंग्स में रहते हैं हम उसमें ढलते हैं। सो बोर्ड एग्जाम्स में ये एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। यू हैव टू सराउंड योर सेल्फ विद सच पीपल दैट विल इंस्पायर यू, इट कैन बी योर टीचर, इट कैन बी योर फ्रेंड। तो चीज़ें आपको पॉजिटिव रखनी होंगी, लोग आपको पॉजिटिव रखने होंगे जो आपको सिर्फ इंस्पायर करें, पढ़ने के लिए, एंड टू बी मोर डिटरमाइंड। लेकिन जब आप बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा डिटरमाइंड हो जाएंगे, तो आप कंटिन्यूसली थोड़ी पढ़ना शुरू कर देंगे, सैम्पल पेपर्स बनाते रहेंगे, ये सैम्पल पेपर्स, वो सैम्पल पेपर्स, ठीक है, आप रिलायंस से बनाएंगे, आप एग्जाम आइडिया से बनाएंगे, टुगेदर विद से बनाएंगे, एवरीवेयर कंटिन्यूसली आप ये बनाते जाएंगे। हम सिर्फ एक चीज कहना चाहते हैं, दैट डीप नॉलेज ऑफ सिलेबस विल गिव यू इफेक्टिव रिजल्ट्स, बट इफ यू कांट रिवाइज द सिलेबस, आई मीन टू से दैट इफ यू आर नॉट, इफ यू कांट रिवाइज द सिलेबस, ओनली लर्निंग, इट इज ऑफ नो यूज, वो किसी काम का नहीं होगा। इसीलिए यू कैन टेक हेल्प फ्रॉम द सैम्पल पेपर्स, और यू कैन आस्क फ्रॉम योर प्राइवेट ट्यूचर्स, ट्यूटर, दैट दे विल डेफिनेटली हेल्प यू कि लास्ट टाइम पे लास्ट मिनट डाउट्स जो होते हैं एग्जाम्स के, उससे कैसे टैकल करें। द फर्स्ट थिंग वाज द पॉजिटिव थिंकिंग, द सेकंड थिंग इज टू स्टडी थॉरली एंड टेक हेल्प फ्रॉम द सैम्पल पेपर्स, एंड द थर्ड पॉइंट इज टेक ब्रेक्स। बहुत पढ़ लिया, काफी पढ़ा, एग्जाम का स्ट्रेस आपको डराएगा, और डर से आप बहुत ज्यादा पढ़ने की कोशिश करेंगे। जब बहुत सारी चीजें दिमाग में एक साथ आएंगी तो उनको फीड करना, सेव करना, दैट इज पॉसिबल, हमारा दिमाग का मेमोरी बहुत ज्यादा है, लेकिन उसको एट द मोमेंट जब हमको उसकी जरूरत होगी, आई मीन टू सेट एट इंस्टेंट, वो आप नहीं कर पाओगे। सो क्या करें, टेक ब्रेक्स व्हाइल स्टडी, आप पढ़ते वक्त ब्रेक्स लें, दो, आई मीन टू सेट एट डोंट स्टडी कंटिन्यूसली, इट विल ओनली गिव्स यू स्ट्रेस, स्पेशली टू योर आईज, बिकॉज हमारे आईज में सिलेरी मसल्स होते हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करते रहते हैं। अगर वो हमेशा कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करते रहेंगे, और जब आप पढ़ाई करते हैं तो आप बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं बुक्स के, आपको दिमाग में रहता भी नहीं है कि आप लेस डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, आई मीन टू से 25 सेंटीमीटर के क्लोज है भी या नहीं है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ेगा, बिकॉज सारे रेस को तो आफ्टरऑल रेटिना में फॉर्म होना है, कि डायरेक्ट ऑप्टिक नर्व्स के जरिए आपको ब्रेन में भेजना, वो स्टिमुलेटी नहीं कर पाएगा, सो वो सब यूजलेस हो जाएगा। सो बेटर टेक ब्रेक्स। ब्रेक्स में क्या करें, व्हाट टू डू इन ब्रेक्स, यू कैन लिसन म्यूजिक। अब आप सोचेंगे कि कैन आई स्क्रॉल न्यूज फीड्स, नो नो, यू आर नॉट सपोज टू डू दैट, यू आर नॉट सपोज टू चैट स्पेशली विद योर फ्रेंड्स, बिकॉज फ्रेंड का भी तो वही एंग्जाइटी लेवल होगा, वो भी तो उसी स्ट्रेस से गुजर रहा होगा, और आप हमेशा यू विल एंड अप इन डिस्कसिंग द स्टडी मैटर्स, और वो स्ट्रेस को बढ़ा देगा। तो डोंट डू चैटिंग्स, डोंट डू न्यूज फीड्स, बिकॉज न्यूज फीड्स फेसबुक में क्या है, जिंदाबाद कांग्रेस, जिंदाबाद बीजेपी, यही सुनने को मिलेगा आपको, ठीक है। तो यू आर नॉट सपोज टू स्क्रॉल इंस्टा फेसबुक, आप गाना सुनिए, लिसन म्यूजिक, वो बहुत ज़्यादा आपको रिलैक्स फील करवाएगा, और जब मान जब आपका दिमाग बहुत ज़्यादा रिलैक्स रहेगा तो आप एक फ्रेश स्टार्ट कर सकते हैं, एक पॉजिटिव अप्रोच मिलेगा। आई कैन गिव एन एग्जाम्पल, अगर आप न्यूमेरिकल्स बना रहे हैं, कोई न्यूमेरिकल्स आपसे नहीं बनता, जस्ट डू इट वंस, आप
थोड़ा बाहर घूमकर आ जाए, एक गाना सुन ले 5 मिनट का और उसके बाद बनाइए। अगर आपका आपका अगर आपको वो प्रोसेस मालूम है तो वो न्यूमेरिकल पक्का बनेगा। कमेंट सेक्शन में आप हमको बता सकते हैं कि क्या ये वर्क किया या नहीं किया। इट विल वर्क, आई एम अ फिजिक्स टीचर, आई एम टेलिंग यू ये काम करेगा, इट वर्क्स एक्चुअली। आपने पॉजिटिव थिंकिंग कर लिया, डिटरमाइंड हो गए बहुत ज्यादा, आप थॉरली बहुत सारा पढ़ाई कर लिए, ब्रेक्स भी ले लिया, नाउ व्हाट? अरे भाई हमें सोना भी तो है, थक जाते हैं, खाना खाना है, भूख लगेगा, सो यू मस्ट हैव अ हेल्दी डाइट एंड गुड स्लीप। टेकिंग अ हेल्दी डाइट इज इम्पॉर्टेंट ड्यूरिंग योर प्रिपरेशन फॉर द एग्जामिनेशन, इट इज वेरी मच नीडेड। एंश्योर दैट यू हैव अ लाइट डिनर, ज्यादा खाएंगे नींद आ जाएगी, फिर आप रूटीन कैसे फॉलो करेंगे? सो यू मस्ट टेक अ लाइट डिनर और स्लीप फॉर द फ्रेश एक्टिव स्टार्ट। सो ईट वेल, स्टडी वेल एंड स्कोर वेल। द लास्ट पॉइंट, योगा, ये हर जगह काम करता है। योगा सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए बहुत जरूरी है। एक्चुअली ये योगा मुझे भी बहुत ज्यादा जरूरी है टू कीप माई सेल्फ काम, जो बहुत कम रहते हैं काम, बिकॉज योगा इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ स्ट्रेस बूस्टर। ये आपका स्ट्रेस को स्ट्रेस बस्टर है ये, बूस्ट अगर हो जाएगा तो फिर तब टेंशन हो जाएगी, स्ट्रेस बस्टर है ये, एज इट रिलीजेस ऑल द टेंशन फ्रॉम माइंड एंड हेल्प अ स्टूडेंट टू कॉन्सेंट्रेट बेटर। इट हेल्प्स टू बी फिजिकली एंड मेंटली फिट एंड गेन दैट सेल्फ कॉन्फिडेंस विच यू नीड द मोस्ट एट दैट वेरी टाइम। सक्सेस अचीव करने के लिए आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। व्हेन यू एंटर द एग्जामिनेशन हॉल, वो माहौल आपको डरा सकता है, इट कैन मेक यू नर्वस। चीज़ें जब आप रात को या सुबह उठकर पढ़ रहे होंगे, जब सब कोई सो रहे होंगे, उस वक्त अगर आप उठकर पढ़ेंगे, सब कुछ शांत रहेगा, वो एक नर्वसनेस का माहौल क्रिएट करता है। तो सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है स्टूडेंट्स। सो दीज आर द पॉइंट्स दैट यू कैन फॉलो, आप फॉलो करके देखें, थैंक यू स्टूडेंट्स, आई होप ऑल दीज विल हेल्प यू, बेस्ट ऑफ लक फॉर एग्जामिनेशन, थैंक यू।